अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये गाड़ी है कैमरी 2003 का मॉडल है। गाड़ी में दिक्कत आ रही थी, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। गाड़ी बंद कर दें, कभी स्टार्ट हो कभी स्टार्ट ना हो। कभी गाड़ी चलते चलते ब्रेक लगाओ गाड़ी बंद हो जा रही थी, चलते चलते गाड़ी बंद हो जा रही थी, ब्रेक मारो गाड़ी बंद हो जा रही थी। गाड़ी इधर लाया कस्टमर, हमने चेक किया तो यह स्टार्ट हो रही थी ठीक। गर्म होने के बाद नहीं स्टार्ट हो रही थी, वो कह रहा गर्म हो रही, नहीं स्टार्ट हो रही थी। हमने चेक किया, जिसमें दिक्कत थी वो इसका जो है ब्रेक पाइप की दिक्कत थी, जो कि दिखा रहे हैं। इसका ये ब्रेक वाला पाइप लगा हुआ है, इसमें दिक्कत थी। ये पाइप जो है लीक कर रहा था, पाइप जो है क्रैक था, फटा हुआ था, जो कि हवा लीक कर रही थी। ब्रेक मारने पर हवा जो है बाहर निकल जा रही थी, इंजन मिसिंग करे, गाड़ी बंद हो जा रही थी। पाइप हमने दूसरा लगाया, गाड़ी ठीक है। चला कर भी चेक किया, गाड़ी ठीक है। वीडियो अच्छी लगे चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें।